हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। माई सेल्फ राहुल फ्रॉम लखनऊ। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि एक्सीलेटर और ब्रेक और क्लच को इस्तेमाल करने का जो सही तरीका है वो क्या होता है। किन गलतियों से हमारी कार की क्लच प्लेटें खराब हो जाती हैं और गियर लगाते वक्त गियर में आवाज क्यों आने लगती है, गियर प्रॉपर क्यों नहीं लगता है, गियर लगाते वक्त स्टीयरिंग हमारा क्यों लहरा जाता है। तो ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा, पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो देखिए, जो पैर रखने का तरीका होता है एबीसी पैडल पे, और गियर पकड़ने का जो तरीका होता है और स्टीयरिंग पकड़ने का, मैं तीन चीजों के बारे में बात करूंगा। पहला एबीसी पैडल, एक्सीलेटर ब्रेक क्लच। दूसरा गियर लगाने का। तीसरा स्टीयरिंग को। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एबीसी पैडल को, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए, ये तीन पैडल है। ये देखिए, ए फॉर एक्सीलेटर, बी फॉर ब्रेक और सी फॉर क्लच। ये तीनों पैडल के बीच में अगर आप गैपिंग देखेंगे ना, तो बहुत अच्छी खासी गैपिंग है। हमारे पैर रखने का जो प्रॉपर तरीका है वो ये है। हम ब्रेक से एक्सीलेटर पे अगर पैर को स्विच करते हैं तो ये देखिए, एक्सीलेटर, ब्रेक, एक्सीलेटर और ब्रेक। अब मेरे पैरों का अगर पोर्शन आप देखेंगे तो ये देखिए, मेरा जो राइट वाला लेग है वो ब्रेक के सेंटर में है और मेरा पैर एकदम रबड़ वाले पॉइंट को उसने कवर्ड कर रखा है। ये हो गया आपका ब्रेक, ये हो गया एक्सीलेटर, ये हो गया ब्रेक, ये हो गया एक्सीलेटर। कुछ लोग पैर को इस तरीके से रखते हैं, ये रॉन्ग है, ये तरीका एकदम गलत है। जब आप ऐसे एक्सीलेटर के सेंटर में रखोगे तो एक्सीलेटर पे ज्यादा वजन पड़ेगा और गलती से वो दब जाएगा, तो ये पैर आपका ऐसे आएगा, लेकिन ये तरीका गलत है। एक्सीलेटर ब्रेक को यूज करने का जो सही तरीका है दोस्तों वो है ये देख रहे हैं, ब्रेक के सेंटर में मेरा पैर है, ब्रेक से एक्सीलेटर पे स्विच करना है, ब्रेक से एक्सीलेटर पे स्विच करना है, ठीक है। बी ए बी ए, एक्सीलेटर और ब्रेक। हमेशा एक्सीलेटर पे पैर आपका थोड़ा सा टेढ़ा जाएगा। देख रहे हैं कितना गजब का पैर मूव कर रहा है, ये तरीका, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्लच के बारे में। देखिए, क्लच वाला जो ये पैडल है, ये जो रबड़ वाला पॉइंट है, इस रबड़ वाले पॉइंट को आपको अपने टो से ढकना है, ठीक है। इससे ऊपर आपका पैर नहीं जाएगा। अगर इससे ऊपर पैर जाता है तो क्या होगा कि थोड़े टाइम बाद फिर आपका पैर धीरे धीरे ऊपर खिसक जाएगा। ये देखिए, जब मैंने क्लच रिलीज किया तो पैर मेरा 2 इंच ऊपर चला गया, फिर मैंने क्लच दबाया, ये देखो, फिर रिलीज किया, ये देखो, अभी पैडल देखो कहाँ पे आ गया, ये देख रहे हैं, ये तलवे के बीच में आ गया है। यही चीज हमें सीखनी है। ज्यादातर नए लोगों के साथ यही प्रॉब्लम होती है और हमें क्या करना है, अब हम यहाँ से क्लच अगर आप दबाएंगे, ये देखो, हमने क्लच दबाया पूरा, ऐसा लग रहा है कि पूरा क्लच दब गया, पर एक्चुअल में पूरा क्लच अभी नहीं दबा। पैडल देख रहे हो कहाँ पे आ गया, ये देखिए। ये चीज होती नए लोगों के साथ और उनको ये चीज पता नहीं चल पाता, जिसकी वजह से वो पूरा क्लच नहीं दबता है और फिर गियर में प्रॉब्लम आती, क्लच में भी दिक्कत आती। हमेशा क्लच दबाने का जो तरीका है दोस्तों ये है, यहाँ से हमने 100% क्लच दबाया, जब रिलीज किया तो एड़ी हमारी धीरे धीरे ये पीछे फिसल रही है, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, जब यहाँ से आप क्लच दबाओगे तो ये देखो, जब ये एड़ी हवा में उड़ जाती, जब ये एड़ी हवा में उड़ती तो क्लच टुकड़ों से आता है, ये गलत है। हमेशा एड़ी को नीचे टच करके रखो। ये देखिए, जब आप क्लच दबाओ तो टो से दबाओ, ये देखो, ये पूरा दबाया 100%। अब जब हम रिलीज करें तो धीरे धीरे ये जो पैर है ना, हमें इसको ऊपर नहीं जाने देना, पैर को ऐसे करके ऊपर नहीं जाने देना, यहाँ पे इसको रोक के रखना है, ठीक। 100% क्लच दबाया और जब आप फर्स्ट गियर में क्लच को रिलीज करते हो तो आप धीरे धीरे 20%, बस इससे ज्यादा नहीं, 20% जैसे क्लच छोड़ते हो गाड़ी आपकी गियर में एक्टिव हो जाती है। हाँ, अगर आप हाईवे पे चल रहे हो 4th 5th गियर में, तो हमारे पैर का जो पोर्शन, ये देखिए, ये डेड पैडल होता है। ये जो पैडल है ये वाला, ये डेड पैडल होता है। यहाँ पे पैर को आप होल्ड रखोगे जिससे कि आपकी गाड़ी का क्लच बचा रहे। क्लच में पैर रख के चलाने से गाड़ी की क्लच प्लेटें खराब हो जाती, क्लच रिलीज बेरिंग खराब हो जाती, क्लच प्लेटें, प्रेशर प्लेटें, ठीक है। तो जब आप फर्स्ट एंड सेकंड गियर में कार ड्राइव करोगे तो पैर आपका यहाँ पे रहेगा, क्योंकि आपको वो कभी भी क्लच लेना पड़ सकता है। ये 100% आप देख सकते हैं। जो क्लच दबाने का प्रॉपर तरीका है वो यहाँ से अगर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए, प्रॉपर जो तरीका है ये देखिए, यहाँ से हमें पैडल दबाना है, ये देख रहे हैं, प्रॉपर 1 इंच भी पैर हमारा ऊपर नहीं जा रहा है, ये पैर फंसेगा यहाँ पे। ये देखिए, यहाँ पे क्या है ना, ये मैंने मैट हटा रखा है क्योंकि मैट फंसता है। और चीज दूसरी, कुछ लोग अपनी कार में ऐसे मैट डालते हैं जिसकी वजह से ये पैडल, ये देख रहे हैं, अभी देखो कहाँ तक पैडल जा रहा है। जब मैं पूरा क्लच दबा रहा हूँ नीचे जाके मैट में टच हो रहा है, ये देखो यहाँ पे। जब इसके नीचे आप मैट डाल देते हो तो उसके बाद पूरा क्लच आपका नहीं दबता। आपको लगता है कि पूरा क्लच दब गया, पर एक्चुअल में पूरा क्लच नहीं दबता है, जिसकी वजह से हमारी कार की क्लच प्लेटें बहुत जल्दी खराब हो जाती है। तो दोस्तों, इस चीज़ का हमेशा ध्यान देना। ये देखिए, पूरा क्लच दबाया 100%। तो ये हो गया एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच के बारे में। अब बात करते हैं दोस्तों हम गियर के बारे में, ठीक है। गियर लगाते वक्त हमें प्रॉब्लम क्यों होती है? तो दोस्तों देखो, गियर लगाने का जो सही तरीका है वो है 100% हमने क्लच दबाया। अगर आपने पूरा क्लच फुल नहीं दबाया है,
ये देखिए 100% क्लच दबाया, ये अगर 100% क्लच नहीं दबाया तो गियर अटकेगा। ये पूरा क्लच दबाया और एड़ी नीचे टच रहनी चाहिए। अब ये न्यूट्रल है, इसको लेफ्ट दबाएंगे और अप कर देंगे, ये हो गया फर्स्ट गियर, ठीक है। फिर हम इसको लेफ्ट की तरफ पूरा प्रेस करके और डायरेक्ट नीचे खींच देंगे, सेकंड गियर हो गया, ठीक है। बस एक चीज़ का ध्यान रखना कि जब आप फर्स्ट गियर से सेकंड गियर कर रहे हो तो ये गियर लीवर इधर नहीं आना चाहिए। अगर गलती से इधर आ गया तो ये फोर्थ गियर लग जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट गियर से ये इसको पूरा प्रेस करके और ये हो गया आपका सेकंड गियर। सेकंड गियर से फिर ये बीच में न्यूट्रल कर दिया, जैसे न्यूट्रल पे आप छोड़ोगे ये थर्ड गियर हो गया। थर्ड गियर से वापस ये फोर्थ गियर हो गया। फोर्थ गियर से फिर इधर दबा के ये फिफ्थ गियर हो गया। फिफ्थ गियर से ये इधर दबा के रिवर्स गियर हो गया। अब हम बात करते हैं, ये काम आप क्लच दबा के करेंगे, 100% क्लच दबा के। फर्स्ट गियर के लिए गियर पूरा ये ले गए, 0 से 15 होता है फर्स्ट गियर। फर्स्ट गियर में कार को सिर्फ स्टार्ट करके थोड़ा सा चलाना होता है, बस ज़्यादा नहीं, 5-10 मीटर। सेकेंड गियर की जो स्पीड होती है वो 15 से 30 होती है, ठीक है। थर्ड गियर की जो स्पीड होती है 30 से 40 होती है। फोर्थ गियर की जो स्पीड होती है वो होती है 40 से 60। फिफ्थ गियर की जो स्पीड होती है वो होती है आपका 60+ हाईवे पर। रिवर्स गियर की स्पीड होती है 0 से आपका वही 15। अब दोस्तों मैं इस कार को आपको चला के दिखाऊंगा, ठीक है। अब रही बात स्टीयरिंग की, पहले मैं इंजन ऑन कर लेता हूँ। इंजन ऑन करते वक्त एक चीज़ का हमेशा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, कि आपका जो ये राइट वाला पैर है ये ब्रेक पे रहना चाहिए। कुछ लोग एक्सीलेटर पे पैर को रख के इंजन ऑन कर देते हैं, ये गलत तरीका है। आपका जो पैर है वो ब्रेक पे होना चाहिए इंजन ऑन करते वक्त, और लेफ्ट वाला पैर क्लच पे, और क्लच दबा के इंजन ऑन करना, क्योंकि अभी जितनी गाड़ियां आ रही लेटेस्ट वो विदाउट क्लच स्टार्ट नहीं होती। 100% क्लच दबाया, राइट वाला पैर ब्रेक पे, ये स्टार्ट हो गया। अब दोस्तों हमें करना है क्या है, यहाँ से अगर हम बात करते हैं, देखिए ये जो स्टीयरिंग है इसको समझना है। ये है वॉच, जैसे घड़ी होती है आपके घर में, ये घड़ी है दीवार वाली, ठीक है। ये 3 स्मोक स्टीयरिंग, ये एरिया देख रहे हैं, एक ये और ये। बहुत सारे हमारे मित्र हैं जिनको ये नहीं पता चलता स्टीयरिंग का पोजीशन क्या है, तो वो कभी यहाँ पकड़ लेते हैं, कभी यहाँ पकड़ लेते हैं, कुछ लोग ऐसे पकड़ के चलाते हैं, तरीका गलत है। देखिए अगर आप सिटी के अंदर कार ड्राइव करते हैं तो आपका हाथों का पोजीशन ये देख रहे हैं, अंगूठा हमारा ये रहेगा, इसको ऐसे नहीं पकड़ना, इसको बस ऐसे रखना, ये हाथ हमारा ऐसे रहेगा, ठीक है। और हम एक हाथ से ही पूरी स्टीयरिंग घुमा सकते हैं। ये देखिए, एक राउंड 60 डिग्री, हाफ राउंड ये 90 डिग्री होगी, ये 1.5 राउंड हो गया। अब इससे ज़्यादा ये नहीं घूमेगी, देख रहे हैं। तो अब ये स्टीयरिंग पूरा 90 डिग्री से राइट घुमाओ। अब हमें इसको सीधा करना, तो ये देखो हाफ राउंड सीधा हुआ। अब ऐसा लग रहा है कि स्टीयरिंग हमारा सीधा हो चुका है, पर एक्चुअल में सीधा नहीं है। अभी एक राउंड राइट साइड में टायर का निकला हुआ है। अब हमने इसको फिर एक ये पूरा घुमा दिया, ये अब सीधा हो गया। तो कभी भी अगर आपको डाउट होता है कि स्टीयरिंग मेरा कहाँ है कहाँ नहीं है, तो आपको सिंपल सा तरीका क्या करना है, एक साइड पूरा स्टीयरिंग किसी भी साइड घुमा दो। ये घूम गया 1.5 राउंड। अब हमने पहले हाफ राउंड सीधा किया, फिर एक राउंड और सीधा कर दिया। ये देखो ये एक सेंटर में आ गया 3 और 9 की कंडीशन में। कभी कभी क्या होता है कि हम यहाँ पे स्टीयरिंग पकड़ते हैं, कभी हम यहाँ पकड़ लेते हैं, ये तरीका एकदम गलत है। अब जैसे सेंटर में है, अभी 3-9 की कंडीशन में है, तो एक राउंड, ये पूरा एक राउंड हो गया 60 डिग्री, ये हाफ राउंड हो गया। 1.5 राउंड हमने राइट काटा, अब 1.5 राउंड ही मैं सीधा करूंगा। पहले हाफ राउंड सीधा करा, फिर ये याद रखना है आपको कि 1.5 राउंड, क्योंकि जब हमने काटा राइट साइड 1.5 है। अब सीधी करने की अगर बात करते हैं तो देखिए ये 1.5 राउंड काटा, अब सीधी करने के लिए देखना ये हाफ राउंड, ये एक राउंड, और ये फिर एक राउंड, फिर ये हाफ राउंड। 1.5 राउंड लेफ्ट और 1.5 राउंड राइट। अगर आपने, अब मैंने लेफ्ट पूरा काटा, अब इसको मैं सीधी करने की वो करूंगा, तो ये देखिए हाफ राउंड, फिर ये याद रखना। अब ये पूरा सीधा हुआ है, अगर हम घुमाते रहेंगे तो ये देखो और घूम रहा है, क्योंकि 1.5 इधर का और 1.5 इधर का। तो हमेशा इस चीज़ का ध्यान देना कि 1.5 राउंड अभी सेंटर में है। ये चीज़ देख रहे हैं, 3 स्मोक स्टीयरिंग है, सेंटर में है। तो जब भी कभी आप स्टीयरिंग में कंफ्यूज हो, कोई भी गाड़ी हो, बस एक साइड उसको पूरा घुमा दो। जैसे पूरा देखो यहाँ पे एक बार घुमा दिया, फुल घूम गया। अब ये हाफ राउंड हो गया और ये हो गया फुल राउंड, ये सीधा हो गया। क्लियर हो गया। जब हाईवे पे कार ड्राइव करोगे तो एक हाथ आपका यहाँ रहेगा, ये रहेगा 2 पे, और ये रहेगा 10 पे, 10 और 2 पे रहेगा। ये वाला हाथ इस पोजीशन पे और ये वाला हाथ इस पोजीशन पे, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, फास्ट चला रहे हो, कोई हादसा कुछ होता है तो स्टीयरिंग डिसबैलेंस होता है, तो ये हाथों का पोजीशन, ये अंगूठा देख रहे कहाँ, ये अंगूठा ऐसे रहेगा इधर वाला, और इधर वाला ये ऐसे रहेगा, ठीक है। जब सिटी के अंदर कार ड्राइव करते हो तो ये हाथ का पोजीशन ये रहता है, ये हो गया आपका 9, ये वाला पोजीशन, और ये हो गया 3, ठीक। जब हम गियर स्विच करते हैं तो हमारे राइट वाले हाथ का पोजीशन ये होता है, ये देख रहे हैं,
ये अंगूठा देख रहे हैं इस तरीके से, ये हाथों का पोर्शन ये रहेगा। कुछ लोग ऐसे पकड़ लेते हैं, कुछ लोग यहाँ पकड़ लेते हैं। इसको कसना नहीं है, इसको बस हल्के हाथों से आपको यूँ रखना है, ठीक है। क्लियर हो गया। ये अब ये हाथ हमारा यहाँ पे रहेगा, इस पोर्शन से ऐसे ऐसे रख सकते हो सपोर्ट स्टीयरिंग का, ये ठीक। ये आप ऐसे भी हाथ कर सकते हो। उसके बाद जो हमारा ये वाला हाथ है, ये देखिए ये वाला, ये रहेगा यहाँ पे। हमने नज़र हमारी सामने होगी, जितना आप दूर देखोगे गियर लगाते वक्त गियर नहीं देखना, बस गियर का पैटर्न एक बार माइंड में, खड़ी गाड़ी पे, रुकी गाड़ी पे आप 5 मिनट बैठ के गियर की प्रैक्टिस कर सकते हो। फर्स्ट गियर के लिए पूरा लेफ्ट प्रेस किया और अप कर दिया, फर्स्ट गियर हो गया। सेकंड गियर के लिए सेकंड हो गया, थर्ड गियर के लिए थर्ड हो गया, फोर्थ गियर के लिए सीधा सीधा बीच में आ जाओ सेंटर में, फिर थर्ड गियर में जाना है, फिर सीधा सीधा। अब थर्ड गियर से डायरेक्ट आपको सेकंड गियर में आना है, तो देखो ये थर्ड गियर सेंटर में था, ये सीधा से ये आए, अब इधर ले गए पूरा इसको, और ये हो गया सेकंड गियर। सेकंड गियर से अगर आपको थर्ड गियर में जाना तो पहले ये न्यूट्रल किया, न्यूट्रल करते देखो ये सेंटर में आया, ये हो गया थर्ड गियर। अब अगर थर्ड गियर से डायरेक्ट हमको फिफ्थ गियर में जाना है, वैसे जाना नहीं होता, गियर आप डाउन कर सकते हो पर अप नहीं जाओगे, ऐसे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ डाउन करना है। अगर आप 60 की स्पीड पे चल रहे हो, हाईवे पे अचानक गाड़ी रोकनी पड़ गई, तो आप डायरेक्ट गाड़ी रोक के फिर इसको फिफ्थ से न्यूट्रल करके फिर डायरेक्ट आप फर्स्ट में जा सकते हो। लेकिन फर्स्ट से डायरेक्ट आप फिफ्थ गियर में नहीं जा सकते हो, ठीक है, क्योंकि हमेशा फर्स्ट गियर 0 से 15, सेकेंड गियर 15 से 30, थर्ड गियर 30 to 40, फोर्थ गियर 40 to 60, फिफ्थ गियर 60 अबव। तो ये चीज़ें हैं। गियर आप डाउन कर सकते हो डायरेक्ट फिफ्थ से फर्स्ट में, लेकिन फर्स्ट से डायरेक्ट फिफ्थ में अप नहीं कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। जय हिंद, वंदे मातरम।